चलिए आज बनाते हैं ये गोल्डन मिल्क। हर हर महादेव। तो जैसे कि आजकल सर्दियाँ चल रही हैं, कोल्ड कफ चल रहा है, तो उसके लिए लेके आए हैं हम आपके लिए होम रेमेडी। तो इस होम रेमेडी के लिए हमें चाहिए देसी घी, बेसन, और इन दोनों को अच्छी तरह से रोस्ट करना है, ठीक है। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ज़रा सी हल्दी। पहले इसको अच्छी तरह से ये देखिए रोस्ट करोगे आप तो ये अच्छे से पिघल जाएगा, जैसे कि हमारा हलवे की प्यूरी से बनती है ना, वैसे से। अब इसमें हल्दी ऐड करके फिर इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। और इसको भी फिर धीमी आंच पे ना आपको पकाना है थोड़ा सा हल्दी को, सो दैट वो अपना कलर और फ्लेवर और अपनी गुड प्रॉपर्टीज़ इसमें रिलीज़ कर दे। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 1 कप ऑफ मिल्क। आप इसमें मिल्क डालोगे तो घी सा और ये बेसन ऊपर से आ जाएगा, बट इसको अच्छी तरह से ना आपको स्लो गैस के ऊपर उबालना है जब तक ये अच्छे से मतलब